यहाँ कवि ने लिखा है कि हंसना ठाकुर खसना चोर, इन्हें ससुर जल गहरे बोर। अर्थात जो राजा होता है या जो अपने अधिकार चलाने वाला और समाज को एक रास्ते पर ले जाने वाला होता है, आदेश का पालन करने वाला होता है, यदि ये हंस के आदेश देगा तो कभी भी इसके आदेश को कोई नहीं मानेगा। उसी प्रकार से कोई चोर व्यक्ति है और वो चोरी करने जाता है, उसको खांसी उठती है, तो वो अपने कार्य में कभी सफल नहीं हो पाएगा। तो कवि ने कहा है कि इन दोनों के लिए कहीं दूर चले जाना चाहिए और इनको ये काम कभी नहीं करना चाहिए जिसमें ये असफल हो जाएंगे, इनको परेशानी होगी। जैसे चोर चोरी करने गया, खांसी हो गई, पकड़ा हो जाएगा और लोग उसको पुलिस के हवाले कर देंगे। इसी प्रकार से यदि कोई ठाकुर है, राजा है और वो हंस के कोई बात करता है तो उसकी बात के लिए कोई नहीं मानेगा। इसलिए इन लोगों को इनके विपरीत में, विरोध में होना चाहिए।